सरिता मैम, बहुत दिनों बाद। जी मैम। हम लोग स्वास्थ्य रक्षा मिशन पे काम कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमको खुद को स्वस्थ होना है और सुबह सुबह उठ के चाय नहीं पीनी है। तुलसी गिलोय पी सकते हैं या फिर एलोवेरा जूस पी सकते हैं। और इसको बनाना बहुत ही आसान है, जो कि आप बना सकते हैं। इसमें आपको सर मैं डेमो भी दे सकती हूँ क्या, छोटा सा। हम्म। हाँ। आप डेमो तो आप जरूर दें, पर मैं दोनों साथियों को, दिनेश सिन्हा और सरिता जी जी और सभी को, मैं एक बहुत इम्पोर्टेंट टिप देना चाहता हूँ आपको। जी सर। पहले इन्हें प्यास पैदा कीजिए। आप सीधा पिलाने की, प्रोडक्ट में बताने की बात की है ना, उन्होंने भी बात की। तो आप जी प्यास पैदा कीजिए कि अक्सर कर हमारे पेट में गैस हो जाता है, हमारे ये हो जाता है, ये हो जाता है, वो हो जाता है। पहले ना सामने वाले की जो जरूरत है ना, तो वो लिंक होगा उससे, उसके अंदर जी। इच्छा जागृत होगी कि हाँ ये तो मेरे भी होता है। तो फिर आपकी बात को ध्यान से सुनेगा। ठीक है सर, मैं मैंने पहले भी जब बताया था ना, उसको ये बताना चाहिए कि हमको अक्सर कर जब मौसम चेंज होता है तो हम बीमार हो जाते हैं, ये हो जाता है, हम बुखार में कई बार हमें बहुत भारी भारी दवाइयां लेनी पड़ती है जो हमारे को हेल्थ को नुकसान पहुंचाती है। ऐसे जरूरत क्रिएट करो पहले। सभी साथी ये ध्यान रखें, सीधा प्रोडक्ट मत बताइए कभी भी, जी सर। विशेष जी तौर से हेल्थ वाला प्रोडक्ट। हाँ। जी सर। अब आप वापस कोशिश कीजिए कि आप वापस से शुरू कर सकते हैं, भले कोई बात नहीं, जितना आप बोलेंगे। जी सर। हम जब भी कहीं पे किसी को प्रोडक्ट बताने चाहते हैं तो सबसे पहले हम बताएंगे कि हम स्वास्थ्य रक्षा मिशन पे काम कर रहे हैं। और मैं ये एलोवेरा जूस के आपको फायदे बताना चाहती हूँ। ये सबसे पहले आपके पेट की जो भी बीमारियां हैं उसको खत्म करता है। पेट में आपको गैस, एसिडिटी, आपको अपच की समस्या होती है, उसको खत्म करता है। आपकी बॉडी को डिटॉक्सिन करता है ये। आपके मेटाबॉलिज्म को फास्ट करता है। सबसे पहले ये पेट के लिए बहुत फायदेमंद है। इससे मोटापा भी कम होता है। और ये माइग्रेन जैसे रोगों को भी कंट्रोल करता है। और उसके बाद सभी को अपनी स्किन में ग्लो चाहिए होता है और उनके बाल ना झड़े, तो इसके लिए आप ये एलोवेरा जूस पी सकते हैं। क्योंकि ये एक ऐसा मतलब नेचुरल वो है, प्रोडक्ट है कि जो आपकी स्किन को, आपकी बॉडी को बहुत अच्छा रखेगा। उसके बाद मैं इसका एक बहुत छोटा सा डेमो है जो आपको बताना चाहूंगी। इससे आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि ये हमारा एलोवेरा जूस कितना अच्छा है। कुछ नहीं करना है आपको, थोड़ा सा पानी लेना है और पानी में आपको बीटाडिन है जो आपको हाफ स्पून डालना है। बीटाडिन आपको हाफ स्पून जब आप डालेंगे तो ये पानी का कलर चेंज हो जाता है। पानी का कलर चेंज हुआ, उसके बाद इसमें हमारी बॉटल में इसमें एमएल बना हुआ है। ये यहाँ पे 10 ml है, 20 ml है, 30 ml है। तो ये जो 10 ml है ये उन बच्चों के लिए है जो कि है ना 5 से लेके 12 साल की उम्र में आप उनको बच्चों को दे सकते हैं। उसके बाद 20 ml है, यंग लोग ले सकते हैं। 30 ml है जिनको ज्यादा प्रॉब्लम है, ज्यादा पेट की समस्या है या स्किन की समस्या है, बालों की समस्या है। तो मैं यहाँ पे सिर्फ डेमो दिखाने के लिए 10 ml ले रही हूँ। और ये देखिए हमारा पानी कितना दिख रहा होगा आप लोगों को सभी को कि पानी का कलर चेंज हो गया बीटाडिन डालने से। जब हम इसको हमारे एलोवेरा जूस को डालेंगे तो ये धीरे धीरे इसका पानी का कलर चेंज कर देगा। उसी प्रकार से जब आप इसको सुबह मॉर्निंग में खाली पेट लेते हैं तो ये धीरे धीरे आपके शरीर में काम करेगा। आपके शरीर में स्फूर्ति आएगी, एनर्जी आएगी और एक आपको अच्छा फीलिंग्स आएगी। और सबसे पहले तो जो लोग सुबह से उठ के चाय पीते हैं तो चाय नहीं पीना है, आप एलोवेरा जूस पी सकते हैं या फिर तुलसी गिलोय पी सकते हैं। थैंक यू सो मच सर। ये देखिए पानी भी एकदम चेंज हो गया है, आपको कलर दिख रहा होगा।
पानी का कलर चेंज हो गया है। और इसमें जब हम डेमो दिखाने चाहते हैं कहीं पर भी हमारे साथी या परिचित को, तो इसमें सर राइस भी डाल सकते हैं, चावल के दाने भी डाल सकते हैं, तो वो चावल के दाने भी कलर चेंज हो जाता है। पहले उनको दिखा सकते हैं कि ये ब्लैक है और थोड़ी देर बाद ये व्हाइट हो जाते हैं। तो इस तरीके से हम दिन भर में जो भी खाना पीना खाते हैं तो वो कहीं ना कहीं हमारी बॉडी में अपच या गैस की समस्या होती है, तो एलोवेरा जूस पीने से हम स्वस्थ हो जाते हैं। थैंक यू सो मच। बहुत अच्छा बताया आपने। जी पर मोनालिसा कुछ और सुझाव देना चाहोगे? नहीं सर, बहुत शानदार बोले। मैं इनके लिए एक बार हाथ ताली बजाना चाहूंगी सर। फिर भी ना कोई भी साथी थोड़े, ऐसा नहीं कि नाराज नहीं होना है, क्योंकि हम तो और अच्छे से अच्छा करने के लिए बात करते हैं यहाँ। तो इसमें जब बीटाडिन डालते हैं ना, तो आपको थोड़ा सा एक लाइन इस्तेमाल करनी की, इसी तरह से हम जो जो हम पोल्यूशन में रहते हैं, हम जो खाना खाते हैं, उससे हमारी बॉडी में ऐसे टॉक्सिन्स बन जाते हैं, जैसे ये आप देख रहे हैं। और जब साफ होता है तब भी बताना कि इसी तरह से हमारी बॉडी से टॉक्सिन्स फिर रिलीज हो जाते हैं। एक तो यहाँ पे ये थोड़ा सा बोलना चाहिए, और स्टार्टिंग में वो थोड़ा अभ्यास कीजिए आप। स्टार्टिंग में फिर भी सीधा प्रोडक्ट से बात शुरू की थी, हालांकि आपने इतना अच्छा कवर कर लिया कि वो जरूरत आई नहीं, लेकिन हमारी प्रैक्टिस होनी चाहिए कि हमारे अक्सर कर पेट की समस्याएं रहती है, गैस बन जाता है, भोजन अपच है, या हम कभी कभी ऐसा खाना खा लेते हैं तो हमको दिक्कत आती है, वगैरह वगैरह। ऐसी हमेशा एक प्रैक्टिस रखिए सब, कि पहले प्रॉब्लम थोड़ी सी बात करो। जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत जी। अच्छा था। जी सर, थैंक यू। और आईने के सामने ही हम लोग बैठे हैं, स्किन हम लोगों का आईना ही है, तो अभ्यास भूलना नहीं है। आइए रंजीता जी। पर मुझे ऐसा लगता है कि जैसे ये इस तरह से नीम गिलोय को, इसको सॉरी एलोवेरा। जूस का बताया जाए, तो पता नहीं अपन जितना भी सेल करते हैं उससे तो हजारों गुना ज्यादा सेल कर सकते हैं। ऐसा नहीं लग रहा था? जी सही है। और हाँ, बोले सबकी आदत होनी चाहिए। अगर हम जिंदगी भर मतलब रोज ये लें तो हमारे बहुत सारी बीमारियों से हम बच सकते हैं। इस तरह का एक शब्द इस्तेमाल करके कई लोगों को हम दे सकते हैं। और ये तो बहुत ही, हमारा क्वालिटी भी नंबर 1 है, और बहुत ज्यादा कॉस्ट भी नहीं आती है लेने वाले के लिए भी कोई, तो इसको इजीली सेल किया जा सकता है। तो सभी साथी आज संकल्प लेंगे कि इस प्रोडक्ट को आप भी डेमो करके देख लें, जो भी करके देख लें, और इसको बढ़िया तरीके से बताकर और इसको सेल करना प्रारंभ करेंगे। जी सर। ये शुरुआत हम लोग इसमें भी बोल सकते हैं सर कि बहुत सारे साथी ब्यूटी प्रोडक्ट्स में एलोवेरा ऊपर से लगाता है, लेकिन ऊपर से लगाने से बढ़िया है कि आप भीतर में खाने के साथ शरीर में दें, तो वो ऊपर से निखार के आएंगे। और एलोवेरा सभी जानते हैं कि बालों के लिए और स्किन के लिए बहुत अच्छा है, तो डेली बेसिस में इसको सेवन करेंगे तो आपका बाल और स्किन वैसे ही पार्लर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। तो इसके लेंगे तो बहुत सारे लेडी इसमें और भी अट्रैक्ट होंगे सर, मुझे लगता है सर। एलोवेरा को घृत कुमारी भी बोलते हैं। यस। इसका तो ये है भी, वाकई में भी एलोवेरा जो है अपने आप में बहुत ही, बहुत ज्यादा गुणकारी तत्व है। ये एलोवेरा बहुत ज्यादा गुणकारी है वैसे भी।